Welcome. We are visiting Vedic mathematics, science, and technology scriptures. The first scripture being taken up is the Surya Upanishad. Today, we are to visit fourth paragraph of this Upanishad. This Upanishad is in a prose form. There are eight paragraphs, and the fourth paragraph is a composition of as many as 10 sentences. In these 10 sentences, 10 different creations have been enlisted. How these 10 distinct creations are because of Surya Tej as its Upadan Karan. These 10 situations of creations are Aditya, Karmakarta, Brahma, Vishnu, Rudra, Rig, Yajur, Sam, Atharva, and Sarvachand. We have to visit the organization and values of these 10 formulations. First, we shall see that Surya Upanishad itself is a composition of 8 paragraphs, and in all there are 74 sentences. The first pada is of 10 sentences, second of 3, then 3, then 10, then 16, 12, 5, and 15. In all, there are 74 sentences. And the Surya itself leads to TC value 26. This all makes 100. This 100 is the creation number of this Upanishad. Now, paragraph 2 is enlisting as to how the 10 distinct sequential progressions of these creations have to be. There are 10 creation steps, and each creation step itself is having 10 steps. 100 shat as such is the creation. From Shat, we have to reach at Sahastra, and this will be a sequential inner structure reach. The 10 steps of each creation are Rishi, Chand, Devata, Neej, Shakti, Kilak, Vinyog, Shanang, and Sanstithi. On the table, evaluation, computation, we see that these formulations lead to 1178, while the Rishi of Surya Upanishad is Brahma, Chand of Surya Upanishad is Gayatri, Devata is Aditya, Bij is Swayam, Shakti is Hallekha, Kilak is Vivad, Vinyog is Purushartha Siddhi, Sharjang is Raktam Bambuj, and Sansiti is Surya Narayan. And these formulations lead to value 278. The difference is of value 100. This 100 value is the base of Panch Mahabhut, Surya, Prithvi, Apa, Agni, Vayu, Akash, and Dhruv. The formulations, these as formulations, lead to value 13, 25, 8, 14, 13, 8, and 19, and summation value comes to be 100. As such, we have to be parallel with this organization format. And if we are parallel with this organization format, then and only then we can be parallel with the Vedic systems, Vedic mathematics, Vedic sciences, and Vedic technologies. Step ahead. Now, let us
visit the fourth paragraph, and it is now enlisting the creations. Aditya himself is his own creation. So namaste Aditya, salute to Aditya, as Aditya is creating himself. So Aditya, the second is a karmakarta, karma and karta both. Then is Brahma, Vishnu, Rudra, Rik, Yajur, Sam, Atharva and Chand. If we sequentially reach at these values in reference to the value of an Aditya, which is a 16. So all these values of Aditya himself as 16 in reference to 16, and Karmakarta as 14 plus 14, 28, Brahma as 29, Vishnu as 25, Rudra as 17, Rik as 5, Yajur as 11, Sam as 15, Atharva as 17, Chand as 19. If we can be parallel with this reach, then we will be parallel with the creations of our Saurmandal, as well as we will be parallel with the Vedic technology. Vedic mathematics, Vedic sciences, and Vedic technologies run parallel with the creations of our solar universe, including the human body. Therefore, we shall tabulate this information, and it will lead us to the values as these have been indicated here. And these values lead to value 172. Value 16 is of Aditya, 28 is of Brahm, 14 plus 4 Karma and Karta both. Then 29 is of Brahma, 25 is of 15. 25 is of Vishnu, 17 is of Rudra, 5 is Rik, 11 is Yajur, 15 is Sam, 17 is Atharva, and 19 is a Chand. Now, this value leads to 172. Now see, if we visit first Ganita Sutra, Eka Adhiken Purve. Now, this text is of 16 letters. However, only 12 of them are distinct letters. Now, these distinct letters, A, Ka, A, Dha, E, Na, A, Pa, U, Ri, Va, Ana. And if we count the frequency of occurrence of these 12 letters in the entire text of 16 sutras, then A is 12 times, Ka is 8 times, O is 15 times, Dha is 2 times, E is 8 times, Na is 17 times, Pa is 66, Pa is 7, then U is 9, Ref is 11, Va is 9, and Ana is 8. And this also comes to be precisely 172. Now, there are Dvadas Adityas, 12. There are 12 distinct letters of the text of Ganita Sutras. And Ganita Sutra 1 is a composition of 16 letters, and PC value of Aditya is 16. So Aditya is having Divyank Vivastha as 16, but there are 12 Dvadas Adityas. There are 12 distinct letters of the text of Ganita Sutra 1, Ekathiken Purve. And you see the TC values of all the 10 creations, beginning with the Aditya himself, and then of Karma and Karta, and Brahma, Vishnu, Rudra, Rik, Yajur, Sam, Atharva, Chand. These all lead to value 172. And the frequency of 10 distinct letters of the text of Ganita Sutra 1 as well are 172. Let us have a pause here. Let us be parallel with this organization. So the Vedic mathematics, Vedic sciences, Vedic technologies are all the technologies of our solar universe, and these all are
the technologies of our consciousness. So the Chetana Vigyan is the only Vedic Vigyan, and sadhakas who want to be parallel with Vedic mathematics, Vedic sciences, Vedic technologies have to learn how to meditate and how to live at the consciousness platform. It is the existence at the consciousness platform which is the first requirement for one to be parallel with Vedic mathematics, Vedic sciences, and Vedic technologies. This is the technology of human body. This is the technology of a Surya. So this is the technology of a Vishnu. Lord Krishna and Lord Rama are incarnations of Lord Vishnu. The Adi Valmiki Ramayana and Urma Bhartam all are just compilations of the existence phenomena of Dwapar Yuga and Treta Yuga, as are the epics Adi Valmiki Ramayana and Urma Bhartam. We have to learn about ourselves. Our ignorance about ourselves is the only ignorance. It is this ignorance which is to be removed. It is this ignorance which is to be overpowered. And for it, we have to go to the shelter of Chetana Vigyan. So we have to go to the enlightenment of the saints of Shri Prabhupada. Thank you very much. प्रणाम सर, बहुत आनंद की बात आई। एक सर, आपकी कृपा से बाबा महाराज का एक ये भी आया हुआ है कि एक उपनिषद जो जिसका नाम उन्हीं के कृपा से ये पोथी में आया, ये श्री पोथी का नाम है श्री राधा गुणगान, श्री राधा गुणगान वाटिका से है, पूज्य श्री राधा बाबा के और श्री पूज्य भाई जी के, उससे उसमें एक आया अथार्थ वेदिया राधिका तापनीय उपनिषद। इसको उपनिषद को नामकरण में आया है बाद में, ये इस उपनिषद को पूर्व काल में वशिष्ठ जी ने मधुरभाषी बृहस्पति जी को पढ़ाया, बृहस्पति जी ने अपने यजमान इंद्र को उपदेश किया और तभी से ये उपनिषद बारस पत्ते नाम से प्रसिद्ध हुआ। इसमें श्री जी का, श्री राधा जी का महिमा का ही पूरा का पूरा वो है उसमें, उसी प्रकार का जैसे अभी ये आ रहा था। तो जिनका इस उपनिषद में वर्णन हुआ है वे श्री राधिका जी और आनंद सिंधु श्री कृष्णचंद्र एक ही शरीर एवं परस्पर नित्य अभिन्न है, केवल लीला के लिए वे दो स्वरूप में व्यक्त हैं, जैसे शरीर अपनी छाया से शोभित हो। अतएव जिस लीला के लिए उन परम रस सिंधु का श्री विग्रह दो रूपों में शोभित हुआ, उस लीला को सुनना या पढ़ता है वह उस परम प्रभु के विशुद्ध धाम गोलोक में जाता है। तो इसमें किशोरी जी का जो लीला का स्वरूप है, जो अभी एक आनंद की बात आ रही थी कि भाव जो है, जो चेतना विज्ञान है जिसको शेल्टर के माध्यम से उसके साथ सन्निधि हो सकती है, क्योंकि वो स्वयं की ही इग्नोरेंस है, स्वयं के बारे में ही नष्टो मोह स्मृति लब्धा। तो वो जो स्मृति है वो माम एकम शरणम व्रज के साथ है, क्योंकि उन्हीं की शरण में जाकर के वो पूर्ण चेतना स्वरूप है, उस चेतना में और उस भाव जगत में भावित होकर के वो इग्नोरेंस जो है वो समाप्त होती है। तो इसलिए श्री जी का जो ये आया उपनिषद का उनके उसमें भी, ये भी यजुर्वेद का ही इसमें उन्होंने उल्लेख किया है और बृहस्पति के नाम से जाना गया। तो इसमें बहुत साथ साथ इसमें रसलीला यह हो रही है कि वो उस स्तर पर जा करके लीलाओं के माध्यम से और गुरु कृपा के माध्यम से उसका जो है संपर्क सूत्र मिले। आज ये आनंद की बात हो रही है कि भाव जो है वो और मूल्य के इसकी वैल्यू क्या है जो अंक के आधार पर है, तो किसी चीज का भाव जो है उसको क्वांटिफाई करती है ये वैल्यू कि साहब इसका भाव इतना है व्यवहार जगत में, तो वो जो टीसी वैल्यू है आगे वो हमारे चेतना जगत के साथ, ये महाराज श्री का यही तो है कि भाव कितना है, उस भाव का कैसे पता लगे,
उन्होंने तो छिपा दिया है वैदिक गणित के उसमें अंक में, उन्होंने कहा कि उन्हें भाव की आवश्यकता ही नहीं है। आज जो है ऐसा योग बना हुआ है कि श्री यशोदा जी का भी जन्मोत्सव है श्री नंदगांव में। अभी पिछले 5-6 साल पूर्व में ये विस्मरण में था, श्री नंद राय का और यशोदा जी का जन्मोत्सव का कोई वो रहता नहीं था, लेकिन अब धीरे धीरे भक्तों ने और जो यशोदा नंदन और देवकी नंदन के साथ जन्माष्टमी का आनंद लेते थे, उन्होंने कहा भाई उनके माता पिता के रूप में जिन्होंने पालन पोषण किया, जिनको धन्य हुआ, जिनके साथ नाम जुड़ा हुआ है, यशोदा जी जो सबको यश दें, नंद जी जो सबको आनंद दें, वो जो है मानद और जो है वो जो है अमानी, तो उस प्रकार का जो स्वरूप आया। तो आज नंदगांव से संदेश में था श्री विग्रह का भी, उन्होंने भेजा व्हाट्सएप पे, यशोदा जी का आज जन्मोत्सव है। तो एक बार गुरु जी महाराज ने जब एक उनका वो है जो कृपा करके दिया अपना स्वयं का चित्र, एक अभी हम लोग खिंचवाते नहीं थे फोटो, तो एक माई जो थी वो आती थी बाबा महाराज के वहां पर सुबह प्रणाम करके दर्शन करके, तो वो ठाकुर जी को विराजमान करा करके और बाबा को प्रणाम करती थी। उस दिन ऐसा हुआ कि बाबा पहले ही मिल गए अपना उस वट वृक्ष की छाया में। तो वो आई तब वो असमंजस में हो गई कि मतलब ठाकुर जी को पहले वहां करके आऊं या प्रणाम करूं, और ठाकुर जी मेरे गोद में है तो मैं प्रणाम ठाकुर जी को लेके कैसे कर सकती हूँ। अब देखिए बाबा जी की लीला, बाबा महाराज की लीला, गुरुदेव की, ये वो विग्रह है। ये मुझको स्वयं केवल एक ही चित्र बाबा महाराज ने स्वयं दिया, इसमें वो अपने अंक में उस ठाकुर को लिए हुए हैं। उन्होंने माई से कहा अरे तुम कुछ काम करने जा रही थी, लाओ ये ठाकुर जी को मुझे दे दो तो ठाकुर जी को बाबा ने ले लिया और माई ने उनको प्रणाम किया। तो जब ठाकुर के अंक में ठाकुर हो तो वो स्वरूप जो है यशोदा जी का ही है, वात्सल्य का स्वरूप है कि ठाकुर जी को मैंने ठाकुर के उसमें ले लिया तो यशोदा जी का स्वरूप आ गया, नंद जी के भाव में आ गया। लेकिन चूंकि माई लेके आई है तो इसलिए उनको लेते ही महाराज श्री ने वही भाव जिस भाव से उसने अपने अंक में लिया हुआ था उसी अंक से महाराज श्री लिया। तो ये उसने जो बंबई से आते थे सदानंद जी, उन्होंने तुरंत जो है ये वो कर लिया और बाबा महाराज ने हमको दे करके उस समय कहा कि लो फिर कभी उसमें काम में, बाकी जगह से तो किसी का मिलते हैं और भी है, ये बहुत लोगों के पास होगा, लेकिन इसका जो उद्घाटन है इस रूप में आकर के कैसे हुआ, क्या स्थिति आई, तो अब देखिए। उन्होंने कहा कि ये अंक में जो है उनके ठाकुर हैं और इस अंक में सब कुछ छिपा हुआ है। तो इसी प्रकार से जो उन्होंने स्वयं एक बार इन्होंने घर पे रखा हुआ था कबूतर का, वो आता है जो बाहर से मूर्ति बन करके और नए उसमें आ जाते हैं तो ऐसे लटका देते हैं बीच में सो पीस के रूप में, तो बाबा महाराज बैठे थे अपने अलग से। तो थोड़ी देर बाद उन्होंने क्या किया कि इधर उधर सब हो गए, ये घर की बात है नोएडा वाले की, तो उन्होंने अपने कर कमलों से और बना के सादे कागज पे रख करके और वो बना करके उसमें वहां पर जो है वो स्थापित कर दिया। और स्थापना में क्या किया, और स्थापना में ये कर दिया कि इस प्रकार से इस रूप में ओम नमः शिवाय, शिवाय नमः ओम, ये कबूतर का जो जोड़ा बैठा हुआ है इसका भी सम्मान होना चाहिए। तो उन्होंने जो है वो जो वहां रहते हैं अमर गंध के साथ, उसके साथ में अमरनाथ जी के जो जोड़ा रहता है, उन्होंने कहा कि ये ऐसे सो पीस बनाने से क्या, रख दिया उन्होंने उसको जो है अपने लिखित को भी ऐसे बंद करके उस पर लगा दिया। जब हम आए दोपहर में अपने कार्य के लिए और बाबा का दर्शन और दोपहर के प्रसाद के लिए, तो घर से कहने के बाबा का कोई कागज रह गया, इन्होंने यहाँ रख दिया, ये किसी को नहीं बता। हमने देखा, ने कहा कि अरे कोई, वो तो चेतना का स्वरूप था। उसके बाद ये हुआ कि ये ओम नमः शिवाय और फिर शिवाय नमः ओम, आने और जाने वाली श्वास के साथ, कि ये ओम जो है ये अंदर विराजित ओम के उस शिवाकार को प्रणाम करने के लिए जा रहा है, ओम नमः शिवाय, और उनको प्रणाम करने के बाद फिर उस रसधारा के साथ शिवाय नमः ओम। तो ये सांसों की जो गति है ये उसी के साथ जो है, जो बाहर पूरा का पूरा ओंकार में से जितना ये देह धारण कर सके उसको जो है अंदर चेतना से स्पर्श करा देती है, और वो चेतना जिसका उसका सदुपयोग करना सके उतना अपने पास रख करके पुनः जो है उसको वृद्धमान होने के लिए फिर पुनः बाहर कर देती है। तो उन्होंने कहा कि ये स्वरूप है ओम नमः शिवाय और शिवाय नमः ओम, ओम नमः शिवाय।
शिवाय नमः ओम। तो ये उन्होंने निर्धारित कर दिया ये स्वयं का लिख करके, और फिर हुआ कि देखिए इसके साथ कितना कहाँ कहाँ की स्थिति जुड़ी हुई है, क्योंकि ये स्वयं में ही मतलब इस प्रकार का एक स्वरूप है कि वो जो पंच की बात आई है जिसमें जो अभिषेक के माध्यम से पंच गव्य का स्वरूप बना रहता है कि जिसमें प्रारंभ में जल से अभिषेक किया, फिर दुग्ध से किया, और दुग्ध ही जो है फिर आगे दधि बन गया, और दधि फिर जो है घृत बन गया, और उस घृत में ही जो है जो उसका जो है मधुर भाव आया वही जो है शर्करा बना, और उससे पहले मधु बना, तो वो बाबा महाराज की कृपा का स्वरूप है। तो इसलिए अब क्या हो रहा है कि ये देखिए अंक की बात जब आती है तो मुझे वही दो बात आती है कि भाई मेरे पास तो दो अंक हैं, एक ये यशोदा जी का अंक है और एक किशोरी जी का अंक है, और इस अंक के माध्यम से इस वात्सल्य से इसको जो है उसमें भाव में और उस रस के साथ उस चेतना के साथ इंटीग्रेट होना है। तो ये एक अब ये ऐसी स्थिति आ रही है कि आपकी कृपा से निमित्त माने, उपादान रूप में माने, तो किसी रूप में मान करके ये हो रहा है कि केवल गणित की भाषा में उनको जब ये बताने की बात आती है कि तुम 17 में और 15 में, तो आप ऐसी भाषा में बोलेंगे कि वो जो उनके पास तो उसके बाहर कुछ होता नहीं है, लेकिन वो कहेंगे कि आपको कैसे पता लग रहा है, जैसे आप जो है उंगलियों पे गिनती करके कि ये 25 है ये 29 है ये सब है, लेकिन वो आत्मसात हो गया और उनके पास उसकी व्याख्या है सारे के सारे शास्त्रों में, सारे पुथनों में वही है। तो बा महाराज से जो है वो बुल्गारियन जो महिला थी उसको गीता जी जो है उसी की भाषा में बता दी, तो लोगों ने पूछा बाबा आप वो गीता उनके उसमें, उन्होंने कहा हाँ वो अक्षर सिद्धि होती है ना, वो ठाकुर को वो अक्षर सिद्धि है, वो जिस भाषा में कोई बोलेगा वो उसी में कन्वर्ट कर देता है, हमें तो कुछ पता नहीं है इस बारे में। तो इसी प्रकार से ये जो गणित की विधा है इसमें चाहे कोई शास्त्र का स्वरूप हो, चाहे कोई रक्षा का स्वरूप हो, ये उनकी कृपा का स्वरूप है कि केवल कवच के नाते पूरी मानस जो है उस कवच में जो है उदाहरित कर दी। उन्हें कहा कि जो सिर से प्रारंभ होती है और जो है चरण तक जाती है, तो इसे देह में पूरी की पूरी राम जी की लीला आ गई कवच तभी बनेगा। शिरो में राघव पातु भालम दर्शत आत्मज कौशल्यो दृश्यो पातु, कि राम कथा भी ऐसे ही चल रही है, राम कथा जो सिर से चलती है राघव रघुकुल से, और फिर रघुकुल के साथ संगति बैठती बैठती चरणों में आ जा करके पूर्ण होती है विभीषण सीधा पातु, विभीषण तक की कथा हो गई। इतना सुंदर भाव महाराज श्री के उसमें कैसे कैसे आता है कि जब राम रक्षा की बात आती है उन्होंने कहा कौन सी छवि है, कौन सी छवि का ध्यान करोगे, राम रक्षा कब से कब तक का है, कहां से कहां तक उसमें आ रहा है, तो उन्होंने कहा कि उसका ध्यान अगर उसमें देखेंगे तो अपने शीश पे जटाजूट है और उसके साथ में सीता जी विराजमान है, इसका अर्थ है कि दोनों विराजमान है, तो वनगमन से पहले की तो हो नहीं सकती क्योंकि वो तो मधु के रूप में अयोध्या जी में है, और जब लौट के जब बीच में वन में रहे तब लंका से पहले की नहीं है, तो लंका से श्रीलंका से वापिस आते समय विभीषण को राजगद्दी का राम राज्य सौंपते हुए जब रास्ते में आ रहे हैं सीता जी को बता रहे हैं कि सब यहाँ यहाँ ये अर्चिक, उनको तो उस समय का पता नहीं था, उन सब का उल्लेख करते हुए राम रक्षा का पूरा भाव और महादेव जी के द्वारा स्वप्न में दिया गया बुद्ध को श्री ऋषि जी को, तो उसमें रमण करके पूरा का पूरा बनाया। तो ये चेतना का जो स्वरूप है और ये गणित के हिसाब से उसमें आ रही है, अब उसमें 21 वो हैं स्थान इस देह के जिनमें उन्होंने अलग अलग नाम से राम जी के उस कवच को जो पूरित करा दिया। मैं सोचता था कि क्या इन 21 में पूरी राम कथा आ गई, पूरी पूरी राम कथा आ गई, यदि उसको जोड़ने वाला रामो अखिलम वपु, रामो अखिलम वपु, राम तो सारे के सारे वपु को जोड़ रहा है और अलग अलग जो उसके अंग हैं उसमें उनकी लीला का भाव है, तो सारी लीलाएं राम जी के द्वारा हो रही हैं। तो ये जो उनका महाराज श्री का जो ये पूरा का पूरा हो रहा, उन्होंने इतना पेटेंट करके इतना सुरक्षित करके और संगोष्ठी के माध्यम से कहा है कि वो जो स्ट्रक्चरल की है वो तो जो है डॉक्टर कपूर के पास है, वो तो उनको दे दी, और उनके वो भी ऐसी है उनके पास में कि वो न्यायिक अधिकारी है, तो उनसे कोई तर्क करके कोई वकालत करके तो ले नहीं सकता, जिसका उद्देश्य कभी और ठाकुर का अस्तोमा सदगम्य का होगा, क्योंकि वो उसी अन्वेषण में कुछ भी कहते रहो लेकिन जो सत्य के लिए प्रतिष्ठित होगी जिसकी उसके लिए वो खुलने के लिए व्याकुल हो रहा है और उसके साथ सन्निधि बैठेगी, क्योंकि होगा क्या कि दोनों अपना पक्ष कहेंगे साहब हमें भी पता, हमें पता, और वो मुस्कुराएंगे कहेंगे जो तुम्हें पता है और जो तुम्हें पता है मुझे मालूम है तुम्हें क्या पता है, और तुम इसको किस लिए ले जाना चाहते हो और क्या चाहते हो इससे, तुम इतनी बड़ी शास्त्रों का और सबका जो रुचि करके बनाई है, जब उसमें प्रसंग आता है कि साहब आपने इतने बुद्धि को भ्रमित करने के लिए अर्जुन ने भी कहा कि आप कभी ऐसी बात करते हो कि कर्म करने से मुक्त हो जाओगे, कभी कहते हो कर्म न करने से जो है ये हो जाएगा,
तो मुझे स्पष्ट करो, मेरी बुद्धि को भ्रमित मत करो। तो उन्होंने कहा कि अर्जुन मैं भ्रमित नहीं कर रहा। तो फिर इतने शास्त्रों का ज्ञान का और का सबका जो इतने बने हैं, जो आपकी कृपा से सबको आशीर्वाद देकर के जो लेखन कार्य हो गया है, वेद व्यास जी ने भी किया है, इसका क्या मतलब जो है स्वरूप है। उन्होंने कहा कि ये सबकी रुचि के अनुसार बिना पढ़े हुए और बिना शास्त्रों का जो है अवगाहन किए हुए कोई संतुष्ट अपने को मानेगा नहीं, लेकिन उसे जब पता लगेगा, जब सब कुछ करने के बाद भी कहेगा मैं तो थक गया, मैं तो शास्त्रों ग्रंथ से ही मेरी ग्रंथि बन गई, अब मैं क्या करूं। तो जब वो थक करके कहेगा कि भगवान आप ही बताओ, आपने तो मुझे उलझा दिया। उसने कहा तुम उलझना चाहते थे, क्योंकि मैंने तो पहले ही कहा कि भाई मान लो मेरी बात, अगर मुझ पर विश्वास नहीं है तो शास्त्रों से विश्वास ले लो। तो शास्त्र तुम्हें जो है अंतोगत यही कहेंगे कि विश्वास तो करना ही पड़ेगा, और तभी मतलब जो हमारा पता लगेगा, नहीं तो तुम अपने इस अभिमान के रूप पर, इस अहम के रूप पर, इस अहम को उस विशुद्ध अहम के साथ की स्थिति के लिए ये सब कर रहे हो। तो ये बड़ी कृपा का स्वरूप है कि भाव को क्वांटिफाई कर रहा है आपका वैदिक गणित का रसधारा, और मैं जो है अब इसको किस रूप में, मैं तो इसको संभाल नहीं पा रहा हूँ, इसलिए संभाल पा रहा हूँ कि ये एक साथ इतना इसमें जो है प्रवाह है। और बाबा महाराज ने क्या किया कि मुझे कहा कि जहां ये सारे के सारे लोग तुमसे बात करेंगे, ये मानस की बात करेंगे तो ये गीता जी की बात करेंगे, तो दोनों के बीच का सेतु कहाँ होगा। कि वो सेतु वहां होगा कि जहां राम रावण युद्ध हुआ, गीता जी का ज्ञान मिला, विभीषण ने कहा कि रावण रथी और वीरत रघुवीरा, तब उन्होंने कहा कि ये धर्म रथ जिसके पास होगा वही विजय होगा, ये रावण के रथ से कोई लेना देना नहीं है। वहीं से फिर गीता जी के साथ, और गीता जी का सूर्य जी के साथ, और सूर्य जी का ये जो उपनिषद का अथर्ववेद के साथ में, तो ये जो आ रहा है पूरा का पूरा, और गणित के उन सूत्रों के साथ में, इतने गणित और इतनी रटाई और इतने जो है अंक प्राप्त करते रहे, लेकिन वो अंक जो हैं वो केवल एक दूसरे अंकों के लिए इच्छा उत्पन्न करते रहे कि इतने अंक होंगे तो तब जाके पूर्णता होगी। स्वामी रामकिंकर जी महाराज से पूछा कि ये बताइए कृपा में और जो पुरुषार्थ में जो है किसका जो है आपके जीवन में जो है वो रहा, किसका किसकी प्रधानता रही। तो उन्होंने कहा कि सबने कहा, सब यही कहते रहे कि साहब कृपा के बिना तो नहीं हुआ, लेकिन पुरुषार्थ हुआ, ऐसे हुआ, ऐसे हुआ। स्वामी रामकिंकर जी महाराज ने कहा कि मेरे जीवन में तो पुरुषार्थ रहा ही नहीं है, और मैं कभी अनुत्तीर्ण भी नहीं हुआ किसी भी परीक्षा में, चाहे वो जो है कक्षा की हो चाहे जीवन की हो। उन्होंने कहा साहब ऐसे कैसे हो सकता है, मतलब आपने कोई पुरुषार्थ भी ना हो परीक्षा में कभी अनुत्तीर्ण ना हुए हो। कि हाँ, लेकिन मैं कभी उत्तीर्ण भी नहीं हुआ। दोनों बातें कह दी ईश्वर कृपा से कि मैं अनुत्तीर्ण भी नहीं हुआ और उत्तीर्ण भी नहीं हुआ। कि वो कैसे, कि उत्तीर्ण इसलिए नहीं हुआ कि अपने अंकों से उत्तीर्ण नहीं हुआ। और एक होते हैं ग्रेस मार्क कृपांक, तो कृपा के अंकों से मैं सदैव उत्तीर्ण हुआ। तो आपका जो अंक है ये सब मेरे लिए कृपा अंक है। तो इसलिए